तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माई ब्लॉग। आज हल 20 नवंबर। मैं बहुत दिन बाद ब्लॉग डाल रहा हूँ क्योंकि मैं गुवाहाटी चला गया था और वहाँ का ब्लॉग जो है ठीक से बनाने एक्चुअली इसलिए मैंने नहीं दिया, पर फिर भी थोड़ा कट करके अपलोड देने का ट्राई करेगा। तो अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ कोकराझार पे यामा शोरूम, क्योंकि जो मेरा बाइक है मैं जब कल रात घर पे आया तब मैंने चेक किया और देखा कि जो वो फोक मतलब जो ऑयल सील होता है बाइक का वो टूट चुका है और पूरा जो सस्पेंशन है या मतलब वो सुकर पूरा काला काला हो चुका है, उसका जो ऑयल निकल रहा है उससे। तो मुझे नहीं पता कब हुआ था, पर ज़्यादा दिन नहीं हुआ होगा, एक दो दिन ही हुआ होगा, लेकिन मैं कल ही ध्यान पे आया, कल ही देखा। तो अभी उसको चेंज करने के लिए जा रहे हैं। चलिए देखते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये रहा, ये जो लेफ़्ट वाला सोकर है वो उधर से निकल रहा है, ये पूरा काला काला मतलब ऑयल जो है वो निकल गया पूरा, और वहाँ पे पार्ट्स में भी लगा बाइक का। तो इसको ही चेंज करना है, वो रहा पूरा निकल चुका है अंदर से ऑयल, वो ऑयल सील टूट चुका है पूरी तरह से। तो हम लोग इसको ही चेंज करने जा रहे हैं, तो चलिए। और आप लोग पूरा वीडियो देखते रहिए, मैं कितना इसका कॉस्ट होता है, प्राइस सब बताएगा। ऑयल सील ऑयल का कितना कितना प्राइस होता है सब बोल रहे हैं। और आप लोग का साथ बात करने के लिए बहुत सारा चीज़ है। हम लोग जो गुवाहाटी पे गया था, क्या क्या किया सब आप लोग को बोलना है। और जैसे कि मैंने बोला था, वो गोप्रो का जो एडाप्टर होता है वो शोरूम पे नहीं मिलता है, मतलब शायद मिलता होगा, मैं पूरा नहीं देखा। पर मैं एक दो पे गया तो बोला कि ये यहाँ पे नहीं मिलता है, ये आपको ऑनलाइन ही ऑर्डर देना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं ऑर्डर दे दिया, कब आएगा पता नहीं। अमेज़न से दिया, फ्लिपकार्ट पे नहीं मिला था। तो मैं अमेज़न से ज़्यादा नहीं खरीदता है, तो देखते हैं कितना लेट होता है। तो अभी चलिए मेरे साथ। कोकराझार पहुँच गए, कोकराझार आइ पाলোঁ फाइनेली। এইটো হ'ল ডন বস্কো কোকৰাঝাৰৰ, আৰু ইয়াতে আছে কোকৰাঝাৰৰ ডাঙৰ চাৰ্চ, মানে এইটোৱেই ডাঙৰ চাগে কোকৰাঝাৰত, মই গম নাপাওঁ ভালকৈ। আৰু যি নহ'লেও এতিয়া আমি ইয়ামা শ্ব'ৰুমলৈ যাওঁ। ইয়াত কোকৰাঝাৰত দুটা শ্ব'ৰুম আছে, কিন্তু মই এটা শ্ব'ৰুমত বহি থাকোঁ, তো ইয়াৰে যিবিলাক মানুহবোৰ মোৰ লগত ভাল চিনাকি, তো তাতে যাওঁ আগত। তো ব'লক মোৰ লগত। तो अभी अभी शोरूम से निकला, मतलब गया पूछा, तो वो लोग बोलता है कि जो ऑयल सील है वो तो है, लेकिन जो ऑयल है वो ऑयल है ही नहीं, ये लोग का पास मतलब ख़त्म हो चुका है। तो वेट करने के लिए बोला 2 दिन, लेकिन हमको आज ही चेंज कराना है। तो वो लोग बोला पहले बाहर वाला ले लो, वो भी चल जाएगा। फिर मैंने बोला कि रिस्की है, नहीं चाहिए। तो हम लोग का इधर पास में एक मोतुल का भी शोरूम है, तो अगर मोतुल का मिलेगा तो वो खुशा लेगा, क्योंकि मोतुल का अच्छा ही होता है। तो चलिए पहले अभी मोतुल शोरूम में वहाँ पे मिलता है कि नहीं। अगर वहाँ पे भी नहीं मिला तो वो दूसरा वाला यहाँ पे जाएगा, वहाँ पे चीज़ रहता है, लेकिन वो लोग बाहर बेचना नहीं चाहता यार, कि बेसिकली मैं बाहर पहले भी जा चुका है वहाँ पे, तते आगो तो उसे तते नहीं बेचे। और ये मोतुल का शोरूम पहुँच गया, तो पूछ के देखते हैं यहाँ पे है कि नहीं। तो ये लोग का पास खाली 2 ही ट्यूब था, 175 ml वाला, लेकिन हमको चाहिए 4, क्योंकि दोनों में ऑयल डालना होगा एक पे डालने से ही। तो इसलिए मैंने नहीं लिया। मैंने बोला और एक दुकान है वहाँ पे भी मोतुल का रखते हैं, पर वो शोरूम में है, पहले वहाँ पे पूछ के देखते हैं। अगर वहाँ पे मिला 2 तो ये वाला 2 लेके जाएंगे, नहीं तो देखते हैं क्या होता है। तो अभी वो वाला दुकान पे जा रहे हैं, जो कि कॉमर्स कॉलेज का जो अपोजिट जो रास्ता है उसका अपोजिट पे एक दुकान है, वहाँ पे भी मिल रहा है मोतुल का कुछ चीज़। तो देखता है वहाँ पे है कि नहीं। अगर वहाँ पे नहीं हुआ तो बाद में देखता है क्या करना चाहिए। तो ऑलमोस्ट दुकान मिल ही गया, ये वाला ही है दुकान। तो ये वाला जहाँ पे नंबर प्लेट टांगा हुआ है, तो रुको पूछता हूँ। तो सीन ये हुआ कि उसका पास मोतुल का नहीं है, मतलब इतना नहीं रखता है वो जो सुकर ऑयल है। इसे नॉर्मली वो जो ल्यूब होता है, चेन वाश, ये सब रखता है।
पर वो नहीं, मोटुल का जो मतलब जो सुपर वेल था वो नहीं है, फोक वेल। तो दूसरा कंपनी का था, लेकिन मुझे यूज़ नहीं करना है दूसरा कंपनी का, और यामाहा का भी नहीं था उसका पास। तो अभी हम जा रहे हैं दूसरा वाला शोरूम पे, जो कि वो जो स्टेट बैंक है उसका पास भी है, मतलब बाजे होटल कोकराझार का उसका पास भी एक यामाहा शोरूम है। तो अभी वहाँ जाते हैं, वही लास्ट ऑप्शन। वहाँ पे चीज़ तो मिलेगा मुझे पता है, लेकिन मेन बात तो ये होता है कि वहाँ पे जो चार्जिंग होता है वो चार्ज बहुत ज़्यादा लेते हैं वो लोग। तो मैं इसलिए वहाँ पे नहीं कराते। और जो ये वाला जहाँ से मैं आया, वहाँ का जो आदमी लोग हैं जो लोग काम करते हैं, वो लोग मेरे साथ, मैं मतलब वहाँ पे ही बाइक लेते रहते, तो मेरा टैक्स भी इतना नहीं लेते वो लोग। लेकिन यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही अमाउंट बोल देते हैं, क्योंकि ये लोग का पास खाली स्कूटी आता है, बाइक तो सर्विसिंग करता नहीं, शायद ये लोग का बहुत कम करता होगा। और ऐसा स्पोर्ट्स बाइक थोड़ा, मतलब स्पोर्ट्स बाइक तो नहीं, मतलब ऐसा टाइप का बाइक तो जाता ही नहीं होगा। जाने से वो लोग रेट बहुत हाई लगा देता है, मतलब ऐसे ही कुछ भी बोल देता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे नहीं करता है। तो ट्राई करेगा कि वो चीज़ को ख़रीदूँ मैं, तो देखते हैं देता है कि नहीं। तो ये रहा शोरूम यामाहा का। पूछ के देखता हूँ, फिर आप लोग को मैं बताता हूँ क्या होता है। रुको। तो जैसे कि मैंने बताया, ये लोग के पास सब चीज़ है। तो पहले मैं बोला कि मुझे ख़रीदना है, तो वो लोग बोला नहीं, हम लोग तो बाहर नहीं बेचते, इधर ही बनाओ। तो मैंने बाद में रेट पूछा, तो ये होके बोला कि जो सर्विस टैक्स लेगा वो 400 लेगा, 100 का 200। मैं बोला इतना क्यों लेना है, क्योंकि इतना हार्ड वर्क वाला काम नहीं है वो। तो बाद में बोला नहीं, इतना ही पड़ेगा। मतलब कुछ दिन बाद सर्विसिंग है जो कि सच्ची पे है। तो बोला सर्विसिंग करने से भी सर्विसिंग का रेट अलग होगा, इसका अलग। तो मैंने बाद में सोचा इतना प्राइस में करा के क्या फ़ायदा, मतलब 200 का उधर कराने से हम मेरा टोटल अमाउंट 12 to 1400 चला जाता, जो कि इतना नहीं जाना चाहिए। तो जो भी हो, फिर बाद में मैंने वो शोरूम का अंदर घुसा। अंदर घुस के पूछा मैनेजर को, ने मतलब मैं पूछने वाला था, मुझे खाली ऑयल चाहिए। तो वो आदमी मुझे देखा, तो वो सोचा होगा क्या मैं कंप्लेन करेगा ना क्या, पता नहीं मुझे। तो अचानक वो बोला ठीक है ले लो, कितना चाहिए तुझे बोतल। बाद में वो जो वेल छिले वो मांगा, वो बोल रहे कि मतलब नहीं मांगा, वो सोचा वो भी लेगा। तो बोला अगर बाई चांस फटेगा तो ये रिटर्न नहीं होगा। तो मैं बोला वो नहीं चाहिए मुझे, बस वो वेल तो चाहिए। तो बाद में बोला ठीक है, मैं 5 मांगा, नहीं दिया, मतलब 4 ही दिया, ठीक है 4 ही ठीक है। बाद में मिल गया जो भी हो। अब ये वेल को लेके हम जा रहे वहाँ पे। मैं आप लोग को बता दिया यहाँ पे कितना प्राइस मांगा। अभी मैं वहाँ पे जाता हूँ, आप लोग को खुद ही पता चलेगा वहाँ पे कितना प्राइस लिया मेरा। तो चलिए। मैंने यहाँ पे जो मतलब ऑन वीडियो ऑडियो है, इसको पूरा का पूरा म्यूट कर दिया। और इसका रीज़न है कि शोरूम पे बज रहा था, मतलब ये वर्कशॉप पे बज रहा था गाना। और आप लोग को पता है यूट्यूब पे कुछ भी गाना का थोड़ा भी म्यूजिक होने से डायरेक्ट कॉपीराइट आ जाता है। और ये जो गाना था ये टी सीरीज़ का था, तो ये और भी डेंजर था। तो इसलिए मैंने पूरा का पूरा म्यूट कर दिया, और अभी चल रहा है मेरा बाइक का काम। तो जैसे कि मैं बोला था, यहाँ पे मेरा कॉस्ट मतलब जो चार्जिंग एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो खाली 150 मांगा, और वहाँ पे 400। तो आप लोग डिफरेंस देख सकते हैं। और बाकी ऑयल सेल का 313, ये तो सब पे सेम ही होगा। और ऑयल तो उधर से करके लाया, एक का दाम 75 था, और मोतुल वाला 77 होता है। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं, मैं बाद में आपको स्क्रीन पे दिखा देगा प्राइस, मतलब क्या का। तो अभी ये लोग चेंज कर रहे हैं, तो देखते रहिए। और इसका शादी एक छोटा सा स्विच भी होता है, जो कि क्लास के लिए होता है, मतलब अगर आपका बाइक यहाँ पे होता है, क्लास पकड़ के स्टार्ट दे सकता है ना, लेकिन मेरा नहीं हो रहा था, क्योंकि एक दोस्त ने मेरा बाइक थोड़ा एक्सीडेंट कर दिया था, तो उसका बाद से वो नहीं हो रहा था। तो अभी मैं वो स्विच को भी चेंज करेगा। और ये स्विच पूरा पिट्टू सा है, बहुत छोटा है, लेकिन उसका दाम 85 है। और उसको लगाने का एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं लिया मेरे से। और मैं इसीलिए यहाँ पे आते रहता है। और ये लोग का सर्विसिंग भी ऊपर से ठीक ही है। মানে সিহঁতৰ ছাৰ্ভিচিংটোও ভাল হয়, প্লাছ ইহঁতে পইচাটো মানে লিমিটেড লয়, ইমান বেছিকৈ নোখোজে। আৰু কিজানি মই আহি থাকোঁ, সেইকাৰণে মোৰ পৰা অলপ মানে ডিছকাউণ্টো দিব পাৰে, কম নাপায় এইটো। বাট নৰ্মেলিও এইটো ভালেই হয় মানে। আৰু ইয়াৰ যিবিলাক ছাৰ্ভিচিঙৰ যিবিলাক মানুহ আছে, এইবিলাক বহুত কাষ্টমাৰৰ লগত কোঅপাৰেটিভো হয়। এইটো তিতাগুৰিৰ ইয়ামাহা শ্ব'ৰুমটো হয়। আৰু যিটো মই আগতে ক'লোঁ য'ত মানে নিডি আছিল, মানে টেক্সটো বেছিলে, এইটো হ'ল যিটো এই যে बाजे होटलर काखत जितु शोरूम আছে। तो जो भी हो, आप लोग अभी वीडियो देखते रहिए और देखता है बनाने के बाद कैसा होता है बाइक। तो बाइक ठीक हो गया। और ये छठ पूजा का सेलिब्रेशन, अभी नदी पे जाएगा शायद ये लोग। तो सुबह से मैगी खा के आया, तो अभी मुझे भूख लगा, तो इसलिए पहले खाता है परोठा। यहाँ पे एक माँ लक्ष्मी होटल है, तो वहाँ पे जाके परोठा खाता है, फिर जाता है घर पे। तो चलिए।
तो मैं परोसा के घर के लिए निकल गया था और मैं बीच का रास्ता स्किप कर दिया, नहीं तो वीडियो लंबा होगा। ये मेरा घर का ही रास्ता है। तो आप लोग राइट साइड पे देख रहा होगा जो प्राइस था कितना कितना गया मेरा, और लेफ्ट साइड पे आप लोग देख रहा होगा कि टोटल अमाउंट कितना गया मेरा आज। तो अभी आप लोग खुद ही अंदाज़ा लगाए, जो मैं पहले वहाँ पे गया था वहाँ पे खाली फोक ऑयल और ऑयल सील चेंज करने के लिए मेरे से 1200 से 1400 तक मांगा, और यहाँ पे तो वो स्विच भी लगाया, वो मिला के 848 हो। तो आप लोग देख सकते हैं कितना डिफरेंस। और इसीलिए मैं यहाँ पे आता है तीतागुड़ी वाला यामा शोरूम। तो इसमें कोई ख़राब नहीं बोल रहे मैं, शायद वो भी ऐसा ही लेता है। पर जो भी हो, जहाँ पे हमको अच्छा मिलेगा ऑफ़र, वहीं पे ऑब्वियसली हम जाएंगे। जो ऑफ़र पर हम जाते जाएँ ऑब्वियसली। तो आज का ब्लॉग इधर ही ख़त्म, और मैं वो गुवाहाटी का ब्लॉग भी काट करके थोड़ा देने का कोशिश करेगा, पर देखते हैं। और अभी का ब्लॉग इधर, और हमें एक ऐसा मतलब कुछ जो एक कोई जो ऐसा इंसान होता है जो लोग हम लोग को रियल हीरोज़ होता है इंडिया का, तो उसका बारे में भी एक कोई मतलब एक का इंसान का ऊपर रिसर्च करेगा, तो उसका बारे में बोलेगा। ऐसा करके भी एक बनाने वाला है वीडियो, शायद मैं इधर ही डालेगा वो भी, नहीं तो दूसरा वाला चैनल पे। तो आई होप सब लोग को वो भी वीडियो देख के अच्छा लगा और ये भी लगा होगा। और इतना दूर देख लिया तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, और नया आया तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो आई होप सब लोग को वीडियो देख के अच्छा लगा, एंड आई लव यू ऑल। और मेरा वीडियो देखते रहिए और मुझे सपोर्ट करते जाइए।